बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम अज दे प्रोग्राम सोजल सांझ दे नाल मैं तुहाडा मेज़बान माजिद मलिक ते एह मेरी साथी मेज़बान नाज़िया ज़फर अज दे प्रोग्राम सोजल सांझ दा ए एपिसोड इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर शोबे जियोग्राफी दे बारे च सब तो पहले मैं शोबे जियोग्राफी दे मौजूद असाज़ा कराम ते स्टूडेंट्स को वेलकम आखसा ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਤਾਰਫ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਹਾਂ ਆਪਣੇ ਸ਼ੋਭੇ ਜਿਓਗ੍ਰਾਫੀਆ ਦੇ ਅਸਾਜ਼ਾ ਕਰਾਮ ਦਾ ਇਹ ਸਾਡੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਡਾਕਟਰ ਅਸਦ ਅਲੀ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਮੈਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਰ ਸਾਜਿਦ ਨੂਰ ਸਾਹਿਬ ਮੈਡਮ ਗੁਰਤਰੈਨ ਗਿਲਾਨੀ हुण मैं गुजारिश करे सां अपने शोभा जियोग्राफिया दे सदर डॉक्टर असद अली खान साहब को कि वह साकु जियोग्राफिया दे नाल थोड़ा तारुफ करवे सन ते इंदी अहमियत दे बारे दसे सन। सब तो पहले तो मैं बहुत शुक्रगुजार हाँ पी टी वी का कि इन्होंने साकु मौका दिता है असी अपने डिपार्टमेंट के बारे च इन्हों को कोई इनफॉर्मेशन देिए। साडा डिपार्टमेंट जियोग्राफी 1985 कायम थी और हुण तक ये अपनी जिंदगी दे 29 साल मुकम्मल कर चुके हैं। अल्लाह ताला दे फजलो करम नाल इन डिपार्टमेंट ने दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की की है और इस वेले साढ़े डिपार्टमेंट दे विच टोटल 10 फैकल्टी मैंबर काम करेंदे पे हैं जिन्हां दे विच 5 मेल और 5 फीमेल फैकल्टी मैंबर शामिल हैं। उन्होंने 2 मैंबर PhD ने और बाकी मैंबर जड़े ने वो MPhil ने। अल्लाह दे फजलो करम नाल साडा डिपार्टमेंट इस वेले कोई 1200 तो उत्ते ग्रेजुएट्स जड़ा वो प्रोवाइड कर चुके हैं और वो मुल्क दे मुख्तलिफ हिस्सों और ना सिर्फ मुल्क बल्कि बैरूनी मुल्क भी अपनी खिदमात अंजाम दे रहे हैं। ਸਾਡੇ ਮੌਜੂਦਾ ਵਾਈਸ ਚਾਂਸਲਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਚਾਰਜ ਸੰਭਾਲਿਆ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਰੈਂਕਿੰਗ 'ਚ ਨੰਬਰ 1 ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਬਣੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੀ ਔਰ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਵੀ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਮੁਕਾਮ ਹਾਸਲ ਕਰੇ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਨੂੰ ਪੂਰਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਵੀ ਬਹੁਤ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਰੋਲ ਪਲੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਫੈਕਲਟੀ ਮੈਂਬਰ ਰਿਸਰਚ 'ਚ ਇਨਵਾਲਵ ਹਨ ਔਰ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਰਿਸਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ ਔਰ ਹੀ ਦਫ਼ਾ ਵੀ ਸਾਰੇ ਸਾਡੇ ਫੈਕਲਟੀ ਮੈਂਬਰਸ ਨੂੰ ਰਿਸਰਚ ਅਵਾਰਡ ਨਾਲ ਨਵਾਜ਼ਿਆ ਗਿਆ ਸਾਡੀ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਨੇ ਰਿਸਰਚ ਅਵਾਰਡ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇਹ ਵੇਲੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਕੋਈ 16 ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਮੁਖਤਲਿਫ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਰਾਚੀ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਸਾਰੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਦੀ ਇਹ ਵੇਲੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ 4th ਪੋਜੀਸ਼ਨ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਮੁਲਕ 'ਚ ਬਦਕਿਸਮਤੀ ਹੈ ਕਿ ਇਸ ਸਬਜੈਕਟ 'ਤੇ ਜਿਤਨੀ ਇਹਦੀ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਰਿਅਲਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੁਣ ਤੱਕ ਔਰ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਫੋਕਸ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਜਦਕਿ ਯੂਰਪੀ ਮਮਾਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਟਾਪ 10 ਸਬਜੈਕਟਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਊਂਟ ਕੀਤਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਟਾਪ 50 ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਹਨ ਇਹ ਵੇਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ 26 ਦੇ ਕਰੀਬ ਸਿਰਫ ਵੈਸਟਰਨ ਯੂਰਪ ਵਿੱਚ ਨੇ ਔਰ ਬਾਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ USA ਕੈਨੇਡਾ ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਮਮਾਲਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨੇ। ਸਾਡੀ ਵੀ ਖਾਹਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਨੂੰ ਨਾ ਸਿਰਫ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਵਿੱਚ ਨੰਬਰ 1 ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ ਬਲਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹਦਾ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਮੁਕਾਮ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਸਾਡੇ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਤਹਿਸੀਲ ਤਾਲਬ ਇਲਮ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸ਼ੋਬਿਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਨ੍ਹਾਂ 'ਚੋਂ ਲੈਂਡ ਯੂਜ਼ ਪਲੈਨਿੰਗ ਸਿਗਨੀਫਿਕੈਂਟ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤੋਂ ਪਲੈਨਿੰਗ ਦੇ ਸਾਰੇ ਸ਼ੋਬੇ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਕੰਜ਼ਿਊਮ ਕਰਦੇ ਨੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਤੋਂ ਡਿਮਾਂਡ ਕਰਦੇ ਨੇ ਲੇਕਿਨ ਲੈਂਡ ਯੂਜ਼ ਪਲੈਨਿੰਗ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਸਿਵਲ ਸਰਵਿਸਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨਲ ਐਡਮਿਨਿਸਟ੍ਰੇਸ਼ਨ ਔਰ ਟੀਚਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਪਏ ਹਨ ਆਰਮਡ ਫੋਰਸਿਸ ਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹਨ ਤੋ ਇਹ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਰਾਇਟੀ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਹੈ ਉਹ ਮੁਖਤਲਿਫ ਸ਼ੋਬਿਆਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਖਿਦਮਾਤ ਅੰਜਾਮ ਦਿੰਦੇ ਪਏ ਹਨ। ਪੀ ਟੀ ਵੀ ਦੇ ਥਰੂ ਮੈਂ ਇੱਕ ਪੈਗਾਮ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਜੋਗ੍ਰਾਫੀ 'ਚ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਸਾਡੇ ਜਿਤਨੇ ਵੀ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟਸ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਤੋਂ ਗਿਣ ਅਤੇ ਕਰਾਚੀ ਤੱਕ ਉਹ ਆਪਣੇ ਇੱਕ
रीजन ते अगर फोकस करन ते ज़्यादा अच्छा होएगा, जिमें नॉर्थ के जड़े डिपार्टमेंट हैं जिमें पेशावर है वह अगर पहाड़ी इलाकों ते ज़्यादा फोकस करे और उन्होंने इनफॉर्मेशन जी वो डिसेमिनेट करे तो ज़्यादा अच्छा होएगा और इन उन्होंने स्पेशलिटी भी होएगी। और जड़े नदरन पंजाब बैठे ने वो प्लेटो एरिया ते फोकस करन और पंजाब यूनिवर्सिटी वाले जड़े वो अगर मैदानी इलाकों ते फोकस करन, ये साड़ा प्रोग्राम है कि असी इंशाल्लाह ताला फ्यूचर इच डेजर्ट ते ज़्यादा फोकस करांगे और एक साड़े कोल अपॉर्चुनिटी भी है और आने वाले वक्त का एक पोटेंशियल रिसोर्स भी है। एनिमल की प्रोडक्शन के सब तो वड्डा शेयर पाकिस्तान के अंदर जोड़ा वो चोलिस्तान डेजर्ट द ही है, तो इन तरह ये एक पोटेंशियल साढ़े को फ्यूचर का रिसोर्स है साढ़े फूड रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने फुली यूटिलाइज असं कर सकते हैं। अगर चंद एक फैसिलिटीज उत्तर प्रोवाइड कर दी वे जिमें पानी की फैसिलिटी है वह अगर प्रोवाइड कर दी वे और सही वो प्लैनिंग कर दी वे तो इंशाल्लाह ताला ये फ्यूचर साड़ा फूड फूड की कमी को पूरा करने साड़ा बहुत वड्डा साथ दे सकता है। इं करके साड़ा ये प्रोग्राम है प्लैन है कि इंशाल्लाह ताला फ्यूचर दे विच असी ये डेजर्ट रीजन ते फोकस करे सूं। इवें अगर साउथ ते चले वेंजो तो कराची और सिंध के जड़े डिपार्टमेंट्स ने वो कोस्टल एरियाज ते ज़्यादा फोकस करन और ओशनोग्राफी वाली साइड से ज़्यादा फोकस करन ते एक उन्होंने स्पेशलिटी होएगी, तो ये सारे स्पेशलिटीज जिहड़ियां ने उन्हां च जा सकते हैं फरदर पेनीट्रेट कर सकते हैं और मुल्क दी तामीर तरक्की च बहुत अहम रोल प्ले कर सकते हैं। रिसर्च एक्टिविटी जी वे असं फोकस करें पे हाँ और इंशाल्लाह ताला असं अपने डिपार्टमेंट को भी नंबर वन बनाना है। एक होर गल इस मौके पर मैं गोश गुजार करना चाहना ऑडियंस दी और जेड़े जेड़े लोग ये प्रोग्राम को वेख रहे उन्होंने मैं खिदमत पेश करना चाहना कि दुनिया के चार तरीके हैं नॉलेज नू डिसेमिनेट करन दे, वो केड़े हैं? एक तो लिटरेसी जिमें लिख के नॉलेज डिसेमिनेट थींदा, दूजा है बोल के जिमें मैं बोलेंदा पे नॉलेज डिसेमिनेट थींदा है, और तीसरा तरीका है कि नंबर और सिग्नल्स का यूज़ असी करन दे, नंबर और सिग्नल्स यूज़ करके नॉलेज डिसेमिनेट करन दे, और चौथा जिहड़ा बहुत अहम तरीका है जिहड़ा इन दौर दे विच ज़्यादा पॉपुलर थींदा वेंदा है वो है ग्राफिकेसी जिदे च मैप्स नू असी शामिल करन दे हैं, ग्राफ्स नू डायग्राम्स नू शामिल करन दे हैं और असी मैप्स ते ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, ये साड़ी स्पेशलिटी है और असी अपने रीजन दे हुण भी बहुत सारे मैप्स जिहड़े ने तैयार कर चुके हैं और हर साल साड़ा डिपार्टमेंट एक एग्जीबिशन करिंदा मैप्स दी जी एग्जीबिशन जिंको असी GIS मैप एग्जीबिशन का नाम देने और एक तरह की साढ़े डिपार्टमेंट की पूरे पाकिस्तान के स्पेशलिटी भी है और एक सिग्निफिकेंट एक्टिविटी बन चुकी है, तो फ्यूचर के इंशाल्लाह ताला असी एक्टिविटी को मजीद इनहेंस करे सूँ। साढ़े डिपार्टमेंट के वेले चार कोर्सेज जो पेश किए वे पहला कोर्स जोड़ा वो MSc लैवल का है, MSc मॉर्निंग और ईवनिंग दोवें प्रोग्राम साढ़े रन करन दे पे हैं, और दूसरा प्रोग्राम है MPhil का वो भी बड़े अच्छी तरह नाल रन कर रहा है, तीसरा प्रोग्राम साड़ा PhD का है, तो इंशाल्लाह ताला जिते दूजे डिपार्टमेंट साढ़े मुल्क दे ये मुल्क दी तामीर तरक्की अपना रोल प्ले कर रहे हैं साड़ा रोल उन्होंने बड़ा सिग्निफिकेंट नज़र आएगा। हुण भी सूरत हाल ये है कि अज तक जितने पंजाब यूनिवर्सिटी ने MPhil ग्रेजुएट प्रोड्यूस किए शायद साढ़े MPhil ग्रेजुएट्स की तादाद जिहड़े असीं प्रोड्यूस कर चुके उन्हां तों ज़्यादा है। जिवें कि नाज़िया तुसां डिठे साकू सर ने बहुत ही ज़्यादा मालूमात अता कीती है इन डिपार्टमेंट के बारे जोग्राफिया के बारे तो पूरी दुनिया में जोग्राफिया का क्या क्या काम पे थींदे उन्दे बारे, इवें ही असां कुछ गलबात करना चाहसूँ। सर साजिद नूर साहब तुसा सा को दसो फ्यूचर प्लानिंग क्या है सारी डिपार्टमेंट एट मजीद क्या करना चाहते वे तुसा इन सब्जेक्ट के मुतालिक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम डॉक्टर साहब दी गल नु मैं अगे वधंदे आखना चाहना कि साडा जड़ा फील्ड है ट्रू जड़ा ज्योग्राफी सही मानने च वो असल च है प्रॉब्लम बेस्ड लर्निंग, तो असा इस मुल्क इवें करेंदे पिया कि टैक्सट बुक पढ़ा दी जिदे नाल उसकी ज़्यादा फैदियत नुमाया नहीं थी पे। मैं एक मिसाल देसों कि एक दफ़ा मैं को इतफाक किया स्वीडन वन का उत ट्रेनिंग प्रोग्राम आई तो मैं कुछ एक शौक थी कि मैं क्लासरूम देखा इन्हों देखा
सारे स्टूडेंट्स जरा ना उतना कोई मौजूद नहीं आए। मैं प्रोफेसर साहब को पूछा, मैं डॉक्टर साहब स्टूडेंट कितन, वो कहते जी अज वेंसडे है तो वेंसडे इन्हों का फील्ड सर्वे है। वेंसडे उन्होंने मुख्तस किया हो कि एक दिन स्टूडेंट्स जरा ना फील्ड जाते हैं तो वाल कम्यूनिटी जरा कम्यूनीकेट करते हैं, उन्होंने प्रॉब्लम जरा ट्रेस आउट करते हैं तो वाल उन्होंने मिल के जरा सोल्यूशन खोलते हैं। हम साड़ी कोशिश यही है कि अस बजाय ट्रेडिशनल जरा नॉलेज किताबी नॉलेज दे बजाय स्टूडेंट्स को डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशन जिस तरह सिटी का TMA है या दूसरी एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने मिल के इंडस्ट्री ना मिल के एक कोलैबोरेशन कायम करूँ और इस सब्जेक्ट की सही मान्य जी डिमांड है उन्होंने बताऊँ। मैम एनी तुसा साकू जियोग्राफिया की अहमियत के बारे दसो। सब तो पहले तो मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हाँ PTV का तो सोजल सांझ का कि सानू इत्थे दावत दी। साडे स्टूडेंट्स नू इत्थे मौका दिता उन्हां दी कैपेबिलिटीज शो करन दा। ते जिहड़ी जियोग्राफिया दे नाल गल है तो मैं उहदी अहमियत विच यही कहना चाहवांगी कि इंसान जदों तरक्की शुरू करदा है, तरक्की स्टार्ट करदा है तो वो अपने गिरदो नवा तो स्टार्ट करता है। एंड और जियोग्राफिया ही एक वाहिद एक ऐसा सब्जेक्ट है जिहड़ा तुहानू तुहाडे गिरदो नवा दे फिजिकल ऑस्पेक्ट ते कल्चर ऑस्पेक्ट दे बारे विच दसदा है। इसके अलावा जियोग्राफिया में तुसी ए भी पढ़ सकते हो कि तुहाडी रिसोर्सिज कित्थे हैं, उन्हां दी यूटिलाइजेशन कित्थे है ते किस तरह तुसी उन्हां नूं अपने मुल्क दी प्रोग्रेस लई डिवेलपमेंट लई आगे यूटिलाइज कर सकते हो। नाजरीन हुण असां अपने क्विज़ प्रोग्राम दा सेगमेंट पेश करेंदे पे हैं जिहदे किते असां दो टीमां बणाईं, टीम ए ते टीम बी। सब तो पहले असां टीम ए ते बी दा तारुफ करवेंदे से। टीम ए साइमा हनीफ ज्योग्राफी डिपार्टमेंट, सोबिया आसिफ ज्योग्राफी डिपार्टमेंट, रुकैया परवीन ज्योग्राफी डिपार्टमेंट, नादिया फजल ज्योग्राफी डिपार्टमेंट, सोनिया मैफी ज्योग्राफी डिपार्टमेंट। टीम बी शाह फैसल ज्योग्राफी डिपार्टमेंट फोर्थ सेमेस्टर, राशिद वसीम ज्योग्राफी डिपार्टमेंट फोर्थ सेमेस्टर, वसीम इकबाल फर्स्ट सेमेस्टर ज्योग्राफी, तारिक जात बसम फोर्थ सेमेस्टर, मोहम्मद इमरान फोर्थ सेमेस्टर। और तुसा दुई टीमां मुकाबले कितने तैयार है वे पक्की गल? चलो स्टार्ट करूँ असा। चलो असारा पहला सवाल है टीम ए कनू कि ए दसो रोही दा मशहूर सूफी शायर कौन है? ख्वाजा गुलाम फरीद। ख्वाजा गुलाम फरीद जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। मेरा पहला सवाल है टीम बी कनू, दुनिया में सब तो बड़ा पहाड़ी सिलसिला केड़ा है? को हिमालया। बिल्कुल सही आंसर। इवें ही असां सेकंड सवाल करे सूं टीम ए कनू कि ए दसो मौजूदा दुनिया दा सब तो वड़ा जानवर केड़ा है? ब्लू वेल। बहुत बेहतर जवाब। टीम बी दे विच हुण मैं सवाल करना चाहती हाँ, दुनिया में सब तो ज्यादा जल्जले केड़े मुल्क विच आंदे न? जापान। बिल्कुल सही आंसर। टीम ए तुहाडे कोलों एक बिया सवाल कि मजारां दा शहर की कुआ दिन? मुल्तान को। बिल्कुल बेहतर। टीम बी तुसां दसो कि सूबा पंजाब दे कोल कितने जिले हैं? 36। बिल्कुल सही। टीम ए तुहाडे कोल एक बिया सवाल, तुसां मैनू ए दसो हाकला तहजीब कितनी पुरानी है? 4000 साल पुरानी। 4000 साल पुरानी है। बिल्कुल ठीक। टीम बी आलमी योमी आबादी कदन मनाया वनी दे? 11 जुलाई। बिल्कुल सही आंसर। टीम ए तुहाडे कोल एक बिया सवाल, पाकिस्तान की कुल आबादी कितनी है?
190.57 मिलियन। बिल्कुल ठीक जवाब है। और टीम बी, पाकिस्तान दा केड़ा शहर रेगिस्तानी शहर सरींदे? बहावलपुर। बिल्कुल सही आंसर। नाजिया मेरे को लगते इन्हें दी तैयारी बहुत अच्छी है, बल्कि अच्छा, कुछ ज्यादा ही अच्छी है। बिया सवाल करन तो तारे कनु एक ए दसो के मंगला डैम किरे दरिया ते बनाया गए? दरिया जहलम ते। दरिया जहलम ते, बिल्कुल ठीक जवाब है। और टीम बी, टीम बी तुसा दसो के रचना दुआब केड़े दो दरियावां दे दरमियान है? रावी और चनाब। बिल्कुल सही आंसर। अच्छा जी, तुहाडे कोल एक बिया सवाल करे नूं, मेरे को ए दसाओ के दरियाए हाकड़ा दा पुराना नाम क्या है? सरस्वती। सरस्वती, बिल्कुल ठीक जवाब। और टीम बी, तुहाडे कोल एक सवाल, दुनिया विच सब तो वड्डा पहाड़ी सिलसिला केड़ा है? कोहे हिमालिया। बिल्कुल सही आंसर। पाकिस्तान दा कितने फीसद रकबा पहाड़ी और सतह मुर्तफा ते मुश्तमिल है? 59%। बिल्कुल सही आंसर। जिवें के नाजरीन तुसा डिठे के सारे दोहां ही टीमां बहु ही चंगी तैयारी करते हैं, लगदा है कि इन्हें ज्योग्राफी पढ़िए और अच्छे तरीके नाल पढ़िए। छोरी भी ते छुअर भी असा जो क्योंकि बराबर थे दोहां की तालियां मरे सुन। नाजरीन हुण साडा गेम्स दा सैगमेंट शुरू थींदा पे, जिंदे नाल हन मेरे साथी मेज़बान मोहम्मद हंसिया ते हुणे दे नाल हन साडी जज ही टीम दी मैडम सना अरशद। मैडम सना अरशद, तुहानूं मैं सवाल करना चाहुंदी हां, मैडम तुसा सा कुछ दसो कि ज्योग्राफिया दे विच किहड़े किहड़े टैक्नीक्स जिहड़े यूज थींदा पे? देयर आर सो मैनी डिफरेंट टैक्नोलॉजीज दैट आर बीइंग यूज्ड बाय इन द ज्योग्राफी डिसिप्लिन। These include the GIS and remote sensing. Basically, these are the basic new emerging fields and new emerging technologies for the digital cartography and digital map making. And different moreover, the satellite images are also being used in the geography for map making and the land survey analysis, for the land cover analysis, land use analysis. And these technologies are very currently emerging in all over the world. And alhamdulillah, our department has a well-established GIS and remote sensing lab, which are using different new softwares and different new equipments, including GPS, including theodolites. So different plotter, we have a very big plotter and scanner for these map scanning and map plotting. And we are also introducing the digital map bank in our department to commercialize it and to make it, to make collaboration with different industries and with different administrations. Madam, thank you. Shukriya ki tusa sa ko itna sara malumat di tain geography de bare ch. ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਆਪਣੀ ਗੇਮ ਦੀ ਤਰਫ ਆਉਂਦੇ ਪੈਸੇ, ਟੀਮ ਏ ਤੇ ਟੀਮ ਬੀ। ਸਾਡੇ ਕਨੇ ਗਰਲਸ ਦੀ ਟੀਮ ਏ, ਬੀ ਬੋਇਜ਼ ਦੀ ਟੀਮ ਏ। ਹਿਨੇ ਕਨੇ ਸਿਰਫ 33 ਮਿੰਟ ਹਨ, ਤੁਸਾਂ ਅੱਟਾ ਮਲਣੇ ਤੇ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣੀਆਂ ਜੀ। ਟੀਮ ਤੁਹਾਡਾ ਟਾਈਮ ਸਟਾਰਟ ਹੈ, ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋ। ਅੱਟਾ ਮਲਦੇ ਪੈਣ ਦੀ ਟੀਮ ਆ ਇਹ, ਬਿਲਕੁਲ ਇਵੇਂ ਪਾਣੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਘੱਟ ਦੇ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ। 3 ਮਿੰਟ ਹਨ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ, 3 ਮਿੰਟ ਵਿੱਚ ਅੱਟਾ ਮਲ ਸੋ, ਰੋਟੀ ਪਕੇ ਸੋ, ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਉਣੀਆਂ ਨੇ ਗੋਲ ਗੋਲ। ਇਵੇਂ ਤੇ ਖਵਾਤੀਨ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ ਬੋਇਜ਼ ਦੀ ਤੇ। ਹੁਣ ਵੱਲ ਬੋਇਜ਼ ਵੀ ਸੋਹਣਾ ਕੰਮ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੱਲ ਕਹਿੰਦੇ। ਅਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਆ ਕਹਿ ਸੋ, ਬੋਇਜ਼ ਜਿੱਤੇ ਸਨ? ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ, ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ। ਹੁਣ ਬੋਇਜ਼ ਵੀ ਚੰਗਾ ਸੀ? ਨਾ ਨਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਅਟਾ ਹੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲੇ ਨੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ, ਦੇਖੋ ਕਿਹੜਾ ਸੋਹਣਾ ਆਟਾ ਮਲ ਦਿੱਤਾ।
रख दो आटा कितने रोटियां चार रोटियां हैं इन्ना कोल पाचा पंज भी इडे बैठी है उसा नजर नहीं आई इडे वाला जवान भी बनाई बैठे रोटी ओ ए देखो ए ए सब तो वधी रोटी बनाई आठ रोटी इन्ना सब तो वधी रोटी बनाई पांच रोटियां बने जी गर्ल्स तैयारी वे तुसा वाई दी परफॉर्मेंस देख गई दिए कितनी जल्दी जल्दी उन्हें पांच रोटियां बना के देन तो हूँ वाल तुहारी वारी है लेकिन तुहाडा ते कम है ना ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਰੋਟੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਸੋਹਣੀਆਂ ਗੋਲ ਗੋਲ ਬਿਹਤਰੀਨ ਰੋਟੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਤੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਵੱਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਵੇਸੋ ਹੁਣ ਤੱਕ 3 ਮਿੰਟ ਦਿਵਸੇਨ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਆਟਾ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੋਹਣੇ ਸੋਹਣੇ ਰੋਟੀਆਂ ਪਕਾਏ ਤੇ ਵਾਇਸ ਕੋ ਹਰੇ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ ਚਲੋ ਸਟਾਰਟ ਕਰ ਦੋ ਗਰਲਸ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਆਟਾ ਮਲੋ बिल्कुल अपने साथियों का साथ देवो तुसा पानी पानी छो पहली रोटी बनती पीए बिल्कुल पहला पेड़ा बन गया है पहली रोटी जड़ी है बनती पीए हूँ गल अपने साथ दे सो तो रोटी सोनी बने सन्ना हो तुसा तो चुप कर गए जी ये देखो पहली रोटी बनती पीए काम में कोई दे भी माड़ा औखा लग दे ना ना उबड़े पहली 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 रोटी बनी हो कोई सोनी नहीं बनी ना सही है चलो गल जल्दी अपने साथ ही साथ है वो जल्दी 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 लगता पे भाई सोनी जल्दी दो रोटियां बनी हैं नाजिया नदिया दो दे भी हैं बल्कि ना त्रै रोटियां चलो हमें पता लग गई ठीक बनी इन्हें कोलो बॉयज ठीक रोटियां बनाई बैठे टाइम ही नेड़े थी ना पे जल्दी जल्दी रोटियां बना के लो जल्दी करो गर्ल्स नाजिया गर्ल्स दी बना के दे टाइम पता है जन तोरा कंप्लीट कर की दे टाइम हाली ना तो टाइम तो से दो आखरी मिनट तक दा पे तोड़ा काम की ता तेरे सारा काम टाइम खत्म थी मुझे पहला मका आगे दे जी टाइम हो गया बात करो ठीक है मैडम साकु दसो के केडियां सोनिया रोटियां बनी हैं बॉयज ने टोटल बनाया पांच रोटियां ते एक अद्धी जी हां पांच रोटियां ते एक अद्धी रोटी बनाई है बॉयज ने हुन गर्ल्स का फैसला थी सी गर्ल्स ने छोटियां छोटियां पूड़ियां बनाईया जी हां गर्ल्स ने रोटियां दी जाते आठ बनाईया जी जी खड़ा खड़ा
ਬਣਾਈਆਂ ਤੇ 8 ਬਣਾਈਆਂ ਗਰਲਸ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ 9 ਨੰਬਰ ਤੇ ਬੁਆਇਜ਼ ਨੂੰ ਮਿਲਦੇ 7 ਨੰਬਰ ਗਰਲਸ ਨੂੰ 9 ਨੰਬਰ ਮਿਲਣ ਇਨ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੁਆਇਜ਼ ਨੂੰ 7 ਨੰਬਰ ਮਿਲਣ ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ ਕਿ ਬੁਆਇਜ਼ ਹਾਰ ਗਏ ਨੇ ਗਰਲਸ ਜਿੱਤ ਗਏ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਹਨ ਜੀ ਨਾਜ਼ੀਆ ਗੇਮ ਸ਼ੁਰੂ ਥੀਵਣ ਕਰੇ ਪਹਿਲੇ ਅਸਾਂ ਤਾਰੁਫ ਕਰੇ ਸੂ ਦੋ ਟੀਮਾਂ ਦਾ ਪਹਿਲੀ ਟੀਮ ਹੈ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀਆ ਦੀ ਤੇ ਦੂਜੀ ਟੀਮ ਹੈ ਇਸਲਾਮੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫਿਕ ਸ਼ੋਬੇ ਤੋਂ ਮੁਹਤਰਮਾ ਕੁਰਤੁਲਾਇਨ ਹਨ ਉਹ ਸਾਡੀ ਜੱਜ ਹੋਸਨੀ ਗੇਮ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿੱਕਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਸਾਜ਼ਾਦੀ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਏ ਜੀ ਇਹ ਦੂਜਾ ਸਿੱਕਾ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ ਹੁਣ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫਿਕ ਦੇ ਸਾਜ਼ਾਦੀ ਗੇਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੀਜਾ ਸਿੱਕਾ ਕਟੋਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਥੋੜਾ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਹੱਥ ਥੋੜਾ ਨੀਵਾਂ ਪੈਂਦਾ ਪਏ ਹੱਥ ਥੋੜਾ ਉੱਚਾ ਕਰੇ ਸੋ ਫਿਰ ਹੱਥ ਥੋੜਾ ਉੱਚਾ ਜੀ ਇਹ ਤਰੇ ਸਿੱਕੇ ਵੱਲ ਸਿੱਕਾ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਏ ਟੱਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗਿਆ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਏ ਜੀ ਤਰੇ ਸਿੱਕੇ ਕੋਈ ਸਿੱਕਾ ਬਹਿ ਨਹੀਂ ਪੈਂਦਾ ਪਿਆ ਇਹ ਚੌਥਾ ਸਿੱਕਾ ਸਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਲਾ ਗਏ ਪੰਜਵਾਂ ਸਿੱਕਾ ਵੀ ਗਿਆ ਪੰਜਵਾਂ ਸਿੱਕਾ ਵੀ ਪੈਂਦਾ ਪਏ ਸਿੱਕੇ ਦੀ ਤਾਦ ਵੱਧਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਪੁਆਇੰਟਸ ਦੀ ਤਾਦ ਵੀ ਵੱਧਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਜੀ ਢੇਰ ਸਾਰੇ ਸਿੱਕੇ ਠੀਕ ਹਨ ਹੁਣ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀ ਪਾਣੀ ਮੈਡਮ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਕੋ ਟਾਈਮ ਦੱਸੇ ਤੋ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਰਹਿ ਗਿਆ ਅਜਿਹੇ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਸੇ ਹੈ ਜੀ ਗੇਮ ਜਾਰੀ ਹੈ ਕਾਫੀ ਸਾਰੇ ਸਿੱਕੇ ਜਿਹੜੇ ਮੁੰਦਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਥੋੜਾ ਹੱਥ ਵਾਲਾ ਨੀਵਾਂ ਪੈਂਦਾ ਪਏ ਜੀ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀਆ ਜੀਓਗ੍ਰਾਫੀਆ ਵਾਲੇ ਸਾਹਿਬ ਗੇਮ ਕਰਨ ਦੇ ਪੈਣ ਜੀ ਸਰ ਸਟਾਪ ਸਟਾਪ ਟਾਈਮ ਓਕੇ ਇੱਕ ਦੋ ਤਰੇ ਤਰੇ ਚਾਰ ਪੰਜ ਪੰਜ ਛੇ ਸੱਤ ਅੱਠ ਅੱਠ ਨੌ ਦਸ ਗਿਆਰਾਂ ਬਾਰਾਂ ਤੇਰਾਂ ਚੌਦਾਂ ਚੌਦਾਂ ਪੁਆਇੰਟ ਹਨ ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਦੇਖੂ ਕਿ ਸਲਾਮੀਆ ਦੀ ਟੀਮ ਕਿਤਨੇ ਸਿੱਕੇ ਸਪੇਂਦੀ ਹੈ ਮੁੰਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਿਤਨੇ ਪੁਆਇੰਟ ਹੁੰਦੇ ਜੀ ਸਟਾਰਟ ਜੀ ਇਹ ਪਹਿਲਾ ਸਿੱਕਾ ਮੁੰਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਦੂਜਾ ਸਿੱਕਾ ਸਰ ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਹੱਥ ਉਹਦਾ ਬਹੁ ਨੀਵਾਂ ਹੈ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਹੱਥ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਇਹ ਦੋ ਸਿੱਕੇ ਹਨ ਮੁੰਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਲਾਮੀਆ ਦੇ ਦੋ ਸਿੱਕੇ ਹਨ ਪੰਜ ਸਿੱਕੇ ਮੁੰਗਰੇ ਦੇ ਪੰਜ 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 ਤਾਦ ਵੱਧਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸਿੱਕਿਆਂ ਦੀ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਕਰੋ ਹੱਥ ਉੱਤੇ ਕਰੋ ਹੱਥ ਵਾਲਾ ਥੱਲੇ ਜੀ ਸਿੱਕੇ ਤਾਦ ਵੱਧਦੀ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਸਲਾਮੀਆ ਦੇ ਸਟਾਲ ਦਾ ਜੀ ਸਰ ਹੱਥ ਤੁਸਾਂ ਉੱਚਾ ਕਰੋ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਠੀਕ ਹੈ ਗਰਲਸ ਤੁਸਾਂ ਸਪੋਰਟ ਕਰਨ ਲੱਗ ਰਹੇ ਸੋ ਆਪਣੇ ਸਾਥੀ ਨੂੰ ਸਟਾਪ ਕਰੋ ਜੀ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਬਸ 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 ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ ਸਾਡੀ ਜੱਜ ਗਾਈਡ ਕੀਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੱਜ ਹਨ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਕੇ ਗਿਣ ਕੇ ਡਿਸੀਜਨ ਕਿ ਕਿਤਨੇ ਸਿੱਕੇ ਠੀਕ ਗਏ ਨੇ ਗਿਣਤੀ ਕੀ ਨੇ ਪੀਏ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣਾ 2 3 4 5 5 6 7 8 9 9 ਸਿੱਕੇ ਠੀਕ ਗਏ 10 12 ਸੁਣਿਆ ਮਿਊਜ਼ੀਕਲ ਚੇਅਰ ਗੇਮ ਉਹ ਗੇਮ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਪਾਰਟਿਸਪੈਂਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹਨ ਤੇ ਅਸਾਂ ਗੇਮ ਸਟਾਰਟ ਕਰੇ ਸੂ ਵੀ ਗਰਲਸ ਗਰਲਸ ਅੱਜ ਮੈਦਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਨ
गेम भी शुरू है चक्कर लगते खड़े कुर्सियां जी बिल्कुल बिल्कुल इवें होशियारी काम आसी जी तुसा लूज कर गए वे जी ये गज लूज कर गए शाबाश घूमो घूमो छड़ा घूमना कह नहीं कुर्सी भी मलनी है तू गलत बजे ताले रोके क्यों गया लूज कर गए वे लूज कर गए वे बिल्कुल बिल्कुल होशियारी करना गौर गल तुम ताली नहीं रुकनी चाहिए गल तुझे तालियां ढेर करी होने चाहिए वाइस वाइडिया भी तालियां बजाओ गल बाद बैठे वे ठीक है शाबाश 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 गल वाले हाथ उठते होने चाहिए जी जी बिल्कुल म्यूजिक बंद थी तो बाल पासू तुका नहीं बावना चलो चलो टूरो टूरो इन्हें रुको ना हूं फाइनल साडा जरा पार्टिसिपेंट है आखिर से एक कुर्सी बची है जी ए जेट गेन सर नाल एक मैडम है तो उन्होंने इंटरव्यू तक देखे ने कि किवें वन सवनिया गाली करे ने तो दे दें मेरे वसेब देवासी हो जिमें तुसा जान दो कि दुनिया का कोई भी डिपार्टमेंट ज्योग्राफी के बगैर बिल्कुल अधूरा है इवें ही हर डिपार्टमेंट कोई ना कोई सोशल वर्कर होंगे सारे डिपार्टमेंट एक मैडम है जरा कि समाजी काम करें असा उन्होंने पुछू भी वो अपनी जी तंजीम रन करें प्रोजेक्ट्स हैं तो उन्हें कि आदाफ हासिल किए एक लड़की होवन के बड़े बड़े काम किए बड़े वर्क किए मैं उस ते बहुत बड़ा वर्क किया 13 साल और अबाउट 12 मिलियन असी लाए इस प्रोजेक्ट ते कि धुआं जेड़ा है ना वो हुण नासा नू ना चढ़े बेशक गड्डी उत्ते चढ़ जाए मैडम मेरा दूजा तुहाडे कोल सवाल यह है भी तुसा सकाफत दे बारे भी कोई काम किए क्योंकि सारी सकाफत खत्म थी वेंदी है उन्दे बारे कुछ दसाओ हा जी जी मेरा बहुत बड़ा वर्क है सकाफत दे हवाले नाल यू नो ये जो गोल गप्पाज होते हैं ऑल ऑफ यू नो ये अर्बन एरियाज में गोल गप्पा सिस्टम ये खत्म होता जाता है ते गोल गप्पा पंक्चर हो जाता है ते गोड़े उत्ते रुड़ जाता है यू नो उसते अबाउट 9 मिलियन उसते असी खर्च कीता है कि वो एंटी पंक्चर गोल गप्पा सी प्रोवाइड कर रहे हैं कि हुण वो गोड़ियां ते ना रुड़े गोल गप्पा एंटी पंक्चर हो सके जी मैडम अगला सवाल है भी हिंदे अलावा भी कल्चर दोते तुहाडा कोई काम है सकाफत दोते जी जी मेरा एक्चुअली बहुत बड़ा वर्क है सकाफत दे उते यू नो मैं 75 बंदरां नू तमाशा करना सिखाया है ते बंदर ते मनेंदे भी नहान लेकिन मैं आख्या सॉरी हुण ते करना पौसी मैडम नेक्स्ट ए दसो भी तुसा एक खुद भी एक औरत है वे तुसा कॉल मी मैम आई एम सिंगल सॉरी मैम तुसा मैम है वे तुसा कुछ औरतें दे हकूक दे बारे में कुछ काम किते उनों कोई हकूक दिवाओ हा जी जी मैं ए लेडीज ते बहुत बड़ा वर्क किता है यू नो कि ए जेड़ा औरतां नू लोग आखदे ने नी ते मैं एंटी नी सिस्टम चलाए हुए है उस ते कितने बंदे दस दस देखो देखो एग्जैक्टली देखो कितने
बंदे असी नेट ते बिठाए हुए कि नी दा लफज पाकिस्तान दे विच किड़ी किड़ी जगह ते इस्तेमाल होंदा है ते उदे ते फिर असी इंशाल्लाह एक मैप भी तैयार करांगे जी आई एस दे विच ते ए नी सिस्टम नू असी खत्म करना चाहते हैं। मैडम तुसा ए दसो भी नी आखण दे विच हर्ज क्या है? नी ते एक मामूली गल है। नी दा मतलब ही गोडा। पहला लोग औरतां नू जुत्ती समझेंदे आ, मैं उन्हां नू गोडियां तक लाया आ और इंशाल्लाह और इंशाल्लाह उस नू मैं दिल तक लाया उसा। औरतां दा मकाम दिल विच है, जुत्ती या गोडे तक नहीं। मैडम नेक्स्ट मेरा तुहाडे कोल सवाल यह भी तुसा हर फील्ड दे विच काम कीते, तुसा कोई मुआशरे दे उत्ते भी इहे काम कीते या एनिमल दे बारे च जिहड़े जानवर ते ज़ुल्म थींदे पैन हुंदे बारे दे विच अगर तुहाडा कोई काम होवे उहनां दे हकूक? जी जी, जिस तरह ह्यूमन राइट्स हैं सेम उसे तरह एनिमल राइट्स भी हैं ते मैं इस चीज ते बहुत बड़ा वर्क कीता और अबाउट 87 मिलियन मैं लाइन इस काम ते। ये औरतां यू नो रिंट्स योर रिंट्स एंड जुएज रिंट्स को ऐसे इवें चाहते ते उन्हां दे नेचुरल माहौल च कुचल देंदे ने इवें ते यू नो मैं इस सिस्टम नू खत्म करना चाहती हाँ कि आइंदा तो जो भी औरत रिंड्स दे खिलाफ एवें एक्शन ले सन उन्हां दा सिर टिंड कर दिता जा सके, उन्हां दे सिर ते वाल भी ना। मैडम ई तां वेखी सकदे भी रिंड को कढ ते उन्हां दे नेचुरल माहौल च इहदे वी तां छोड़ा जा सकदे क्योंकि इह वी तां नेचुरल माहौल है। नहीं नहीं, ये मेरे आप बालों से जैलिस हो के कह रहे हैं, बाकी मेरे हेयर्स का थैंक यू सर। थैंक यू मैम, तुसा सारे स्टूडियो ते आए हुए ते सबको अपने जेरे काम करने पे उन्हें बारे गा कीते वे। जी जी, थैंक्स टू यू जी के मेरी जैसी महान शख्सियत नु तुसी इत्थे आवन दी दावत दित्ती है। थैंक्स टू यू। नाजरीन सराई की गीत पेश करन कीते साडे नाल हैं इथा के जावेद जेड़ा तक सराई की गीत सुने सन। जिंद नामे कर जांगा लोकी केंदे छड़ माहे छड़े अते मर जांगा। माड़ा ए ता माड़ा से यार जो है कुछ भी होवे असाला प्यार जो है। माड़ा ए ता माड़ा से यार जो है कुछ भी होवे असाला प्यार जो है। क्यों सोने दा क्यों ढोले दा गिला करा मैं ता लख बारी बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला करा। चंगे होवन यार ता हर कोई सड़दा है तायों सारा शहर मेरे नाल लड़दा है। चंगे होवन यार ता हर कोई सड़दा है तायों सारा शहर मेरे नाल लड़दा है। सारियां तो वड्डा फनकार जो है कुछ भी होवे साडा प्यार जो है। क्यों सोने दा क्यों ढोले दा गिला करा मैं ता लख बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला करा। असां ता चुन के यार बनाया शोखां दा तायों केरा मुल लगदा इन्ना लोकां दा। असां ता चुन के यार बनाया शोखां दा कवरे केरा मुल लगदा इन्ना लोकां दा। साडा ता माहे सरदार जो है कुछ भी होवे साडा प्यार जो है। क्यों सोने दा क्यों ढोले दा गिला करा मैं ता लखवारे बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला करा। माड़ा ए ता माड़ा से यार जो है कुछ भी होवे साडा प्यार जो है। क्यों ढोले दा क्यों सोने दा गिला करा मैं ता लख बारे बिस्मिल्ला करा बिस्मिल्ला। नाजरीन
नाजरीन इतने के शोबे जोग्राफिया के दो टीम मौजूद हैं गर्ल्स से बॉयज जिन्हें दरमियान बहसो मुबाइसा थी सी कि गर्ल्स ज्यादा खाते या बॉयज स्टार्ट थी जेड़े वेले शादी का खाना शुरू थे सब तो पहले मर्द आए तकसीम किया वेंदे औरतों को इंतजार है बिलाया वेंदे कि मर्द खा गिन सन वाला औरतों खा सन जे तक औरत दी बारी आंदी खाना खत्म थी वेंदे कोई यो जी गलत कहनी कि मर्द थोड़ा खावन पहला खान औरतों को ज्यादा भूख लाग में ज्यादा ज्यादा खाना खाओ इवे ना मर्द भी लड़कियां को आखा करो लड़कियां को ज्यादा दिता वेंदे अगर कोई सालन पकड़े फॉर एग्जांपल अगर लड़के की तरबियत ही नहीं थी कि तुसा घाट खाओ तो वाला शादी के वच भी घाट खांदे घाट खा लेकिन मंदे कहने क्या करूं वाला असल क्या कहंदे लड़कियां ज्यादा ही खांदे क्योंकि लोभ लोभ पे खांदे जितना प्लेयर रख दो यक्के छात मरे से नहीं ना जो कर बचा ही रखूं यक्या खोसन यक्या मतलब जितनी प्लेटा होसन एक दुकान का सारे खोसन इवें बिल्कुल क्या कहंदे इना हो ज्यादा है मेरे पेन के हर खाना होवे ना खाना होवे इडू चागिदा इडू भी चागिदा इडू भी चागिदा सारे डिपार्टमेंट इज कोई फंक्शन अरेंज करी ना पियांदे या कोई ट्रिप में ना पियांदे तो लड़के जड़े ओ फरमाइश करन असा बिरयानी खासु असा कोरमा खासु सारी मैडम आधी रहे मन के फास्ट फूड खावो जेड़ा तोरा भाई असी तरह मैनेज भी थी मन क्या ना यार असा देगा सिर ते चागिदा अच्छा बड़ी नगाल के ले जाता है बिल्कुल सही लेकिन दस्तर खा दे सत पुजन तेरह गायब खांदे इंतजाम होंगे मर्द को भूख लगती है वालो मंगना घर वजह देखने चटी पिया होने रोटी ना मिले बरात नाल नहीं टुर दिया
अच्छा सही हम टूवर दे आ जो है 5 किलो मालते हैं अच्छा ते मालते ही ने दे अगू पे हैं जे वाले मालते सारे किन पुजे न बाग एक मालता बच्चा पिया कौन खा गए सारे गए ए सबूत है पूरे मानते पॉइंट है लेकिन ओते मालते पेंते ओ से इन्हें पार्स साफ करो चा देखो चा छिलके जाई पे हो सेन सबूत सबूत ना रखे में सबूत रखे सादे में सब कुछ के नहीं खांदे तो आपको दे सो छिलके क्या होण तुसा अखें दे विक तुसा काई नहीं खांदे घट खांदे ए ज्यादा गर्ल्स कम खांदे मन दे वे यार असी ऐसा नहीं मन दे ज्यादा खांदे नहीं मन दे ना मन दे इतने सारे सबूत दिते इन्हें दे पतले थीवण दी वजह ए खंदिया बहु ज्यादा रोंजा उंदे कोल ठेरे वॉइस खंदे बहु ज्यादा सेट दे जाते हैं तवल रों दिया है तवल रोटी कंज्यूम थी वेनी है ठीक करो खत्म थी वेनी है सही एक सामने दा सबूत है जो अगर मर्द ज्यादा खांदे तो खुद कुडे गिनो अगर औरत ज्यादा खांदे तो अपने नाल कुडे गिनो थोड़ा दे सबर करें या नहीं हर वेले देखो तो लड़िया पेन खावण ते लड़िया पेन जेड़ा भी खावण ते ने घर रे सबर हो टाइम करें जे दोबारा पकावणी पोसी पकावणी पे तो खा के पकी होवे ता बल सबर कर वे सन सबर कर तो पकावणी पे चुप कर दे बैठियां बाय दा आखणे के तुम्हारे गर्ल्स तो सरसो स्कूल दे विच या यूनिवर्सिटी चोर देर पढ़ते वे ने ना घर ते दरवाजा रुखा टप देन पहले मी को खने मम्मी रोटी पका यूनिवर्सिटी रोटी चाहते देन चलो असो तुम घर खाते देन यूनिवर्सिटी जी रोटी चाहते देन बहुत शुक्रिया तुम्हारा बहुत ही चंगा प्रोग्राम थे बहुत ही चंगा परफॉर्म किए तो सा दोनों टीमों ने तशरीफ घेन वालों साड़ी सराइकी सकाफत शादियां थी मेहंदियां थी हूँ असा ये देखूँ अच इतना केर के जोग्राफिया की जी कुआर है उनकी जी मेहंदी है वह किमें लवी सी हुकूँ तशरीफ घेन आवेन जोग्राफिया डिपार्टमेंट के कुछ स्टूडेंट्स सोने सोने टप्पे बॉयज की टीम गर्ल्स की टीम जवाब दो टप्पे टप्पे के जवाब से दो टप्पे का जवाब दे वो जियोग्राफिक डिपार्टमेंट दी मैडम दी कुमार चूड़िया पहनने पे कुंडा सोनिया सोनिया रंग बिरंगिया चूड़िया तैयारी की अपनी डिपार्टमेंट की कुमार की तैयारी किए हूँ दूजी मैडम जी कुमार के हाथ में सोनिया सोनिया हरिया मंगा जी वाइज नजर पई मुख सजना दा याद आया हीरा लख सवा लख दाए मुख सजना दा याद आया Thank you.
ਗੱਡੀ ਚੱਲ ਦਿਨੋਂ ਲੁਕ ਲਾਵਾਂ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀਆਂ ਨਾ ਕੰਗੀ ਫੇਰ ਕਲਿਪ ਲਾਵਾਂ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਮਾਹੀਆਂ ਨਾ ਕੰਗੀ ਫੇਰ ਕਲਿਪ ਲਾਵਾਂ ਅਸਮਾਨੀ ਪੰਜ ਤਾਰੇ चादर उत्ते सलेटी रंग माया मैं वो सामने अब वो सामने कोलोंदी रुस के ना लंग माया भेदी चादर उत्ते सलेटी रंग माया सोजले दे ही सफर दे विच अज इस्लामी यूनिवर्सिटी बहावलपुर दा जियोग्राफिक डिपार्टमेंट साडे नाल है असा डिपार्टमेंट दे स्टूडेंट्स ते मोहतरम असातिज़ा दा बहु बहु शुक्रिया अदा करेसू कि उन्हां साडे नाल टाइम गुजारिया बहु सोहना प्रोग्राम कीता ते अपनी भरपूर शिरकत नाल साकू नवाजिया प्रोग्राम दा वेला मुकदा पे इंदे नाल तुसा साकू इजाजत देसो एक बे डिपार्टमेंट दे नाल सोजल सांझ दे विच वल हाजिर थीसू अल्लाह हाफिज़।